दोस्तों अगर आपके पास भी BS6 बाइक है और उसमें मिसिंग की प्रॉब्लम हो रही है, मतलब जैसे बाइक बिना पेट्रोल के चलती है वैसे ही पेट्रोल के साथ भी चल रही है, तो आपको उसका फ्यूल टैंक खोल के उसकी फ्यूल पम्प मोटर को बाहर निकाल लेना है। उसके बाद ये जो जाली वाला फ़िल्टर है इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। आप इसे पानी से भी क्लीन कर सकते हो, लेकिन इसके बाद आपको फिर उसे पूरी तरीके से सुखाना होगा। और आप इसे पेट्रोल से भी क्लीन कर सकते हो। फ़िल्टर को क्लीन करने के बाद आपको इसके फ्यूल टैंक को भी अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।